ये देख सकते हैं कि इस तरह से हो जाएगा। ठीक, ये डबल रोटेट करके इसको हमने ऐसा एक रस्से की नमूना बना लिया है। ठीक, ये बहुत मजबूत है। इसमें 5 किलो 10 किलो 15 किलो 20 किलो मछली पकड़ेगी तो भी नहीं टूटेगी, क्योंकि गुच्छा खेलना है तो गुच्छे में थोड़ा मजबूती चाहिए। इसके लिए हमने ये चीज़ बनाया हुआ है। अब इसी तरह हमको ये जो सातों हुक्स है, इन सातों को इसी तरह बांधना है। ठीक, अब इस तरह बांधने के बाद ये हम क्या करेंगे, ये जो चीज़ें हैं ना, ये चीज़ ये वेट के लिए रहता है, वज़न। ये हमारे गांव एरिया में इस टाइप का खेलते हैं, बाकी दूसरी जगह सिर्फ गुच्छे को ही बनाते हैं, इसी हुक पे ही नीचे पीछे वेट लगाते हैं, लेकिन ये हमारा आगे वेट रहेगा। ठीक है, अब ये जो चीज़ है यहाँ पे लगेगी ऐसे। ठीक, दिख रहा है, ये ऐसा लगता है। इसी तरह सातों इसके राउंड अराउंड सब बनाएंगे। ठीक, अब मैं इसको आपको फटाफट बना के दिखाता हूँ सारे। इस तरह बनाने के बाद फिर मैं जब बांधना होगा फिर लेबल करके फिर आपको दिखाऊंगा किस तरह बनता है ये चीज़। ओके।